السلام علیکم عزیز طالبہ طالبات، آج ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ایک نئی جہت پر بات کریں گے اور وہ نئی جہت ہے ایکسپرٹ سسٹمز۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کیا ہے اس پر بات کی تھی اپنے پریویس کئی سارے پروگراموں میں۔ اس کے بعد ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں جو سرچ ٹیکنیکس استعمال ہوتی ہیں ان پہ بڑی تفصیل سے کافی سارے پروگراموں میں بات کی تھی، اور آج ہم اپنی گفتگو کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھیوریٹیکل کانسیپٹ سے نکال کے سرچ ٹیکنیکس والے کانسیپٹ سے ہم آگے بڑھتے ہوئے ان کی اپلیکیشنز اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے جتنے بھی کانسیپٹس ہیں ان کا الٹیمیٹ موٹیو جو ہے ڈیولپمنٹ آف این ایکسپرٹ سسٹمز، اس پر بات کریں گے۔ اور آئندہ چند سیشنز میں ہم جو گفتگو کریں گے اس کے لیے آپ اے گائیڈ ٹو ایکسپرٹ سسٹمز، جو کہ ڈونلڈ اے واٹرمین کی کتاب ہے، ہم اس سے استفادہ کریں گے۔ اسینشل رولز ان بلڈنگ ایکسپرٹ سسٹمز، اس پر بات کریں گے، اور پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ ہیومن ایکسپرٹس اور جو ایکسپرٹ سسٹمز ہے ان میں کیا فرق ہے۔ دوسری کیریکٹرسٹکس ہم نے جب بات کر رہے تھے ایکسپرٹ سسٹمز کی، وہ ہے پریڈکٹیو ماڈلنگ۔ ایکسپرٹ سسٹمز ایکٹ ایز انفارمیشن پروسیسنگ ٹول۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ جمع تفریق میں اور انفارمیشن ریٹریو کرنے میں جنرلی اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹڈ انفارمیشن ہے تو ہم شاید اتنے ایفیشینٹ نہیں ہیں، لیکن اگر وہ انفارمیشن جو ہے وہ ڈاکومنٹڈ ہے، الیکٹرانک فارمیٹ میں ہے، کمپیوٹرز آر ویری گڈ ایٹ اٹ۔ تو سسٹمز ٹو ایکٹ ایز انفارمیشن پروسیسنگ ٹول جو ہے، یہ کیپیبلٹی بھی ہمیں ایکسپرٹ سسٹم جو ہے وہ مہیا کرتے ہیں۔ اور دوسری، پاور ٹو امیجن نیو سچویشن۔ جب آپ کے پاس کسی ڈومین کے بارے میں انفارمیشن موجود ہے، لاٹس آف ڈیٹا موجود ہے، تو ایکسپرٹ سسٹم ہمیں یہ کیپیبلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں کہ ہم امیجن کر سکیں اس ڈیٹے کو یوز کرتے ہوئے کہ کیا پاسبل سچویشنز ہو سکتی ہیں اور نئے فیکٹس کا اور نئے ڈیٹا کا اور نئی انفارمیشن کا پوٹینشیل امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے۔ ہم اس میں پریڈکشن کا کام جو ہے وہ بھی ایکسپرٹ سسٹم سے لے سکتے ہیں۔ اگلی چیز جو ہم نے ذکر کیا ایکسپرٹ سسٹم کی کیریکٹرسٹکس میں، وہ ہے انسٹیٹیوشنل میموری۔ انسٹیٹیوشنل میموری میں آپ دیکھیں گے یہ چیز جو ہے پریکٹیکل دنیا میں، آپ یو ول سی دیٹ ڈیسیژنز آر ناٹ میڈ ان آئسولیشن۔ کوئی بھی ڈیسیژن جو ہے وہ کسی بند کمرے میں بیٹھ کے نہیں کیا جاتا، اس ڈیسیژن کے پیچھے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں۔ اس میں اس آرگنائزیشن کے بارے میں پروسیسز، پروسیجرز، طریقہ ہے کار جو ہے، یا وہ چیزیں جو ہیں وہ سم کوڈز آف کنڈکٹس بھی اس کے پیچھے موجود ہوتے ہیں، اور نارملی کسی بھی ڈیسیژن کے پیچھے ملٹیپل لوگ ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہم جب یہ کہتے ہیں کہ ایکسپرٹ سسٹم ہمیں انسٹیٹیوشنل میموری پرووائڈ کرتا ہے، تو ہم یہ اصل میں یہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں دیٹ کمپائلیشن آف نالج از اے کنسنسز آف ہائی لیول اوپینینس، ریکارڈ آف بیسٹ اسٹریٹجیز، آپریٹنگ پروسیجرز اینڈ پالیسیز۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ ایکسپرٹ سسٹم میں ہم نہ صرف ایک شخص کا نالج یا ایک ڈومین کا نالج جو ہے وہ کیپچر کرنے کی اور اسے ماڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ کسی پرٹیکولر ڈومین میں جو ڈیسیژن کا طریقہ کار ہے وہ بھی اپلائی کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا ایکسپرٹ سسٹم ہمیں یہ کیپیبلٹی بھی، انسٹیٹیوشنل میموری کی کیپیبلٹی بھی مہیا کرتا ہے۔ اس لیے جب کوئی شخص جو ہے، کوئی ایکسپرٹ اپنے ڈومین کا وہ کسی آرگنائزیشن سے چلا جاتا ہے اور ہم نے جس قسم کے ڈیسیژن وہ ایکسپرٹس کرتا ہے یا کرتے ہیں، تو وہ ہمارے پاس اگر ہم نے ان کو ایکسپرٹ سسٹم میں ماڈل کیا ہوا ہے تو وہ انسٹیٹیوشنل میموری کی شکل میں ہمارے پاس موجود رہتے ہیں۔ اگلی کیریکٹرسٹکس جو ایکسپرٹ سسٹمز کی ہم نے ذکر کیا تھا، دیٹ واز ٹریننگ فیسلٹی۔ ایکسپرٹ سسٹمز آر ایبل ٹو ایکٹ ایز اے ٹریننگ ریسورس فار کی پرسونل اینڈ اسٹاف ممبرز، بیکاز ایکسپرٹ سسٹمز آلریڈی کنٹینز نیسسری نالج اینڈ ایبلٹی ٹو ایکسپلین اینڈ بلٹ ان ریزننگ میکانزم۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ایکسپرٹ سسٹم جو ہے
वो हमें हमारे लिए एज ए ट्रेनिंग फैसिलिटी भी इस्तेमाल होता है। मैंने मुझे अपने प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत सारे एक्सपर्ट सिस्टम्स बिल्ड करने का तजर्बा हुआ, तो उन एक्सपर्ट सिस्टम्स पे आप जो लोग हैं, पीपल कैन प्रैक्टिस के जी सर्टन गिवन सिचुएशन में क्या डिसीजन लेना है, और फिर उस डिसीजन को एक्सपर्ट सिस्टम में ब्यूटी ये है कि दे कैन रीज़न, दे कैन आर्ग्यू कि जी उन्होंने जो डिसीजन एक्सपर्ट सिस्टम ने आपको दिया है या जो डिसीजन जो है वो रिकमेंड किया है, जो रिकमेंडेशन एक्सपर्ट सिस्टम से आई है वो क्यों आई है, वो आप एक्सपर्ट सिस्टम के साथ आर्ग्यू भी कर सकते हैं। तो एक्सपर्ट सिस्टम आपको तफसील से बताएगा कि जी सर्टन गिवन सिचुएशन में उसने जो रिकमेंडेशन दी है वो क्यों दी है। लिहाजा हम ये कहने में हक बजानब हैं कि एक्सपर्ट सिस्टम एक स्ट्रॉन्ग ट्रेनिंग फैसिलिटी जो है वो भी हमें मुहैया करता है। आइए अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि एक्सपर्ट सिस्टम बनाने में कौन से रोल्स जो डिफरेंट रोल्स जो हैं वो मौजूद होते हैं। नंबर वन मैंने पहले जिक्र किया डोमेन एक्सपर्ट का, कि डोमेन एक्सपर्ट जो है दिस इज़ वन इम्पॉर्टेंट रोल, और ये जो है ये रोल मल्टीपल लोग भी अदा कर सकते हैं डोमेन एक्सपर्ट का किसी पर्टिकुलर नैरो डोमेन में। नॉलेज इंजीनियर मैंने जिक्र किया कि नॉलेज इंजीनियर इज़ बेसिकली ए कंप्यूटर साइंटिस्ट हु एक्वायर्स नॉलेज फ्रॉम द डोमेन एक्सपर्ट एंड मॉडल्स देम इनटू ए नॉलेज बेस और इनटू एन एक्सपर्ट सिस्टम। टूल बिल्डर, अब बात आ जाती है कि टूल बिल्डर क्या है। टूल्स बेसिकली आर द लैंग्वेजेस, वो लैंग्वेजेस जिनको हम इस्तेमाल करते हुए एक्सपर्ट सिस्टम जो है वो बिल्ड करते हैं, ठीक है जी, वो लैंग्वेजेस और उसकी सपोर्ट एनवायरनमेंट। टूल्स आर नॉट एक्सपर्ट सिस्टम्स, प्लीज माइंड इट, टूल्स आर नॉट एक्सपर्ट सिस्टम्स, टूल्स आर बेसिकली द फैसिलिटेटर्स और द लैंग्वेजेस एंड द एनवायरनमेंट व्हिच इज यूज्ड टू डेवलप द एक्सपर्ट सिस्टम। अब एक्सपर्ट सिस्टम और जो सपोर्टिंग एनवायरनमेंट जो रिक्वायर्ड होती है दैट मेक्स द एक्सपर्ट सिस्टम, जैसा कि हम अभी आगे देखेंगे। ये रिलेशनशिप ऑफ प्लेयर्स इन बिल्डिंग एक्सपर्ट सिस्टम, ये डायग्राम जो है, इस डायग्राम से हम देख रहे हैं कि टूल बिल्डर जो है बिल्ड्स द एक्सपर्ट सिस्टम बिल्डिंग टूल्स, वो टूल्स आर यूज्ड बाय द नॉलेज इंजीनियर। अब नॉलेज इंजीनियर इंटरव्यूज द डोमेन एक्सपर्ट एंड ऑब्टेन्स द नॉलेज, देन नॉलेज इंजीनियर बिल्ड्स refines and tests the expert system, और ये expert system जो है domain expert भी इसको utilize करता है, extends and tests। अब ये जो expert system development है ये एक iterative process है, ये इस तरह से नहीं है कि आपने एक दफ़ा से expert system build कर दिया और वो expert system जो है for life अब वो मुकम्मल हो गया, नहीं। expert system में जब आप एक्सपर्ट सिस्टम बिल्ड करते हैं तो एक सेंट्रल कोर पे बिल्ड करते हैं, उसके बाद उसमें इन्हांसमेंट भी होती हैं, उसमें रिफाइनमेंट्स भी होती हैं, जैसे जैसे उस डोमेन में डोमेन नॉलेज में तरक्की होती जाती है वैसे वैसे एक्सपर्ट सिस्टम जो है उस पर्टिकुलर डोमेन में वो ग्रो करता जाता है, मोर एफिशिएंट, मोर एक्यूरेट, और उसकी परफॉर्मेंस भी बेहतर होती चली जाती है। तो डोमेन एक्सपर्ट जो है इज़ ऑल्सो यूज़र ऑफ द एक्सपर्ट सिस्टम, और उसके बाद फिर आपका कुछ क्लैरिकल स्टाफ जो है दैट एड्स डेटा, एंड एंड यूजर जो है वो उसे यूज करता है। अब यूजर जो है नॉलेज इंजीनियर जो है ये भी एक्सपर्ट सिस्टम का यूजर हो सकता है, डोमेन एक्सपर्ट भी यूजर हो सकता है, या जनरली वो शख्स जो एक्सपर्ट सिस्टम से कोई एडवाइस लेना चाहता है वो भी एक्सपर्ट सिस्टम का यूजर हो सकता है। मैंने पहले जिक्र किया कि एक्सपर्ट सिस्टम बिल्डिंग टूल्स जो हैं वो एक्सपर्ट सिस्टम नहीं है, लिहाजा इस डायग्राम में आप जैसा कि देख रहे हैं कि एक्सपर्ट सिस्टम बिल्डिंग टूल्स में क्या चीज़ शामिल है, उसमें दो चीज़ें अहम हैं, एक्सपर्ट सिस्टम बिल्डिंग लैंग्वेज और सपोर्टिंग एनवायरनमेंट। ये दो चीज़ें जो हैं ये टूल्स की कैटेगरी में आती हैं, एक्सपर्ट सिस्टम्स के टूल्स की कैटेगरी में ये दोनों चीज़ें आती हैं, लैंग्वेज एंड सपोर्टिंग एनवायरनमेंट। बट सपोर्टिंग एनवायरनमेंट इन मैनी केसेज इज ऑल्सो इसेंशियल इन ऑर्डर फॉर एक्सपर्ट सिस्टम टू परफॉर्म टू फंक्शन, लिहाजा द एक्सपर्ट सिस्टम सपोर्ट एनवायरनमेंट और एक्सपर्ट सिस्टम जो है इसको हम एक्सपर्ट सिस्टम जो है वो कहेंगे। द एक्सपर्ट सिस्टम बिल्डिंग टूल्स जो हैं, जो लैंग्वेजेस जो हैं, वो द
these are not the expert systems. आइए अब हम देखते हैं कि why an expert system? Human experts में क्या खराबी है या क्या खूबी है जो कि जब हम उसे expert system बनाने जा रहे हैं तो उससे हमें क्या फ़वायद हासिल होते हैं. तो आइए हम देखते हैं कि real expert, why जब हम कहते हैं कि हमें expert system बनाना है तो हम जो real expert हैं वो ही क्यों ना इस्तेमाल करें. तो मुझे एक कहानी याद आ रही है. हमारे आज से कमोबेश 15 साल पहले जब मैंने ये कोर्स एक्सपर्ट सिस्टम्स का लिया तो हमारे प्रोफेसर बेरी जॉर्ज सिल्वरमैन जो हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अच्छे एक्सपर्ट थे. तो वो तशरीफ़ लाए तो आते ही क्लास में वो कहने लगे चेरी ट्रीज एंड टू बॉयज. कोई चीज़ जहन में आती है. हम 20-25 तलबा थे और उनमें जितने भी अमेरिकन थे दे रेज देयर हैंड यस. तो ये बिल्कुल ऐसा ही सवाल है जैसे मैं कहूँ शायर मशरक सियालकोट तो आपके जहन में कोई चीज़ आती है. तो डेफिनेटली आप कहेंगे जी बिल्कुल इमीडिएटली जहन जो है वो अल्लामा इकबाल की तरफ जाता है. या मैं ये कहूँ कि न्यूनम रोड 25 दिसंबर बानी तो आप फौरन कहेंगे जी हाँ बिल्कुल जिस तरह से कायद आज़म की शख्सियत जहन में आती है. तो ही आस्क के जी आपने ये स्टोरी जो है चेरी ट्रीज और टू बॉयज़ की ये कब पढ़ी थी. तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स सेड जी के इन आर प्राइमरी स्कूल प्रोबेबली जब हम पहली दूसरी चौथी जमात में होते थे उस वक़्त ये पढ़ी. और वो स्टोरी जो है दैट इज़ अबाउट जॉर्ज वाशिंगटन जो कि अमेरिका के एक बड़े लीडर हुए उनके बारे में थी. तो ही सेड कि ये देखें कि इंसानी जहन का ये कमाल देखें कि वो चीज़ जो आपने 20 या 25 साल पहले पढ़ी थी जब आप दूसरी या चौथी जमात के स्टूडेंट थे उसको रिट्रीव करने में आपको कितना वक्त लगा. दी मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट सेड जी वर्चुअली नथिंग. जब आप चेरी ट्रीज का नाम ले रहे थे तो जॉर्ज वाशिंगटन का नाम जो है वो हमारे जहन में इमीडिएटली उस वक्त ही आ रहा था. या इस वक्त अगर मैं आपको कहूँ कि आप किस प्राइमरी स्कूल से पढ़े हैं तो इमीडिएटली आपके जहन में आ जाएगा. या आपके गाँव के बारे में पूछूँ कोई इशारा दूँ तो आप फौरन समझ जाएंगे. तो प्रोफेसर सिल्वरमैन ने जिस चीज़ की तरफ वो इशारा करना चाहते थे या जिस चीज़ को हमारे जहनों में तलबा के जहन में जो चीज़ बड़े ज़ोर से वो इन्फोर्स करना चाह रहे थे बावजूद इसके 15 साल गुजरने के बाद भी वो वाकया मुझे इसलिए याद है कि इंसानी दिमाग जो है जो इंसानी दिमाग की या इंसानी कैपेबिलिटी है सर्च की ये कितनी ही पुरानी इन्फॉर्मेशन हो वो एट ए फ्लिप ऑफ ए सेकंड उसे सर्च कर लेता है. ये कैपेबिलिटी प्रोफेसर सिल्वरमैन एट दैट टाइम टोल्ड के बड़े से बड़े और पावरफुल बहुत ही ज़्यादा पावरफुल जो सुपर कंप्यूटर्स भी हैं वो भी इतनी तेज़ी के साथ इतनी स्पीड के साथ इन्फॉर्मेशन को रिट्रीव नहीं कर सकते जितनी तेज़ी के साथ ह्यूमन माइंड जो है वो रिट्रीव कर सकता है. ये मुझे दैट लीड्स मी कि जब हम एक्सपर्ट सिस्टम्स की बात करते हैं जब हम एक्सपर्ट सिस्टम डेवलपमेंट की बात करते हैं जब हम थिंकिंग प्रोग्राम्स की बात करते हैं या इंसानी माइंड को एक्सपर्ट माइंड को मॉडल करने की बात करते हैं तो हमें ये जो लिमिटेशंस हैं कंप्यूटर प्रोग्राम्स की या हार्डवेयर की इनको हमें डेफिनेटली सामने रखना होगा. तो हम जो रियल एक्सपर्ट हैं वही क्यों ना इस्तेमाल करें उसकी चंद वजूहात हैं. तो ये जहाँ पे हम देख रहे हैं कि ह्यूमन एक्सपर्ट्स में और प्रोग्राम एक्सपर्ट या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जिसे हम एक्सपर्ट सिस्टम कहते हैं उनमें क्या डिफरेंस है. कंपेयरिंग ह्यूमन एंड आर्टिफिशियल एक्सपर्टीज. ह्यूमन एक्सपर्टीज जो है दैट इज पेरिशेबल. अगर हमारे पास एक एक्सपर्ट है तो जिस तरह से हर इंसान की एक फाइनाइट ज़िंदगी है उसने अपने 10, 20, 30, 50 साल जो भी उसकी ज़िंदगी है उसने गुजार के विल हैव टू कम टू एन एंड. वेयर एज द आर्टिफिशियल एक्सपर्टीज इट इज़ परमानेंट. आप एक दफ़ा एक्वायर कर लें तो उसको कमोबेश आप परमानेंट कह सकते हैं. दूसरी चीज़ ह्यूमन एक्सपर्टीज इज़ डिफ़िकल्ट टू ट्रांसफ़र. अब आपके पास एक डॉक्टर है एक जियोलॉजिस्ट है आर्कियोलॉजिस्ट है या कंप्यूटर साइंटिस्ट है उससे आप उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बनाना चाहें मल्टीपल एक्सपर्ट्स तैयार करना चाहें उस पर्टिकुलर डोमेन में डिफ़िकल्ट एंड कॉस्टली एंडेवर. वेयर एज एक दफ़ा
आप एक डेंटिस्ट को या एक जियोलॉजिस्ट को या एक आर्कियोलॉजिस्ट को मॉडल कर लेते हैं, तो उसकी आप जितनी चाहें कापियाँ बना लें, ईजी टू ट्रांसफ़र। उसके बाद डिफ़िकल्ट टू डॉक्यूमेंट, ह्यूमन बींग्स जो हैं उनकी जो कैपेबिलिटीज़ हैं, वो कैपेबिलिटीज़ एक डोमेन एरिया में तो शायद महदूद हों, लेकिन उसके अलावा बहसीत इंसान उसका जो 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 व्यू पॉइंट है वो बहुत बड़ा, बहुत खुला और बड़ा वाइड पर्सपेक्टिव होता है। लिहाजा ह्यूमन एक्सपर्ट को इट इज़ ऑलवेज डिफ़िकल्ट टू डॉक्यूमेंट, कि ह्यूमन एक्सपर्ट किसी भी ख्वाब हो, किसी भी डोमेन का हो, उसको जब आप डॉक्यूमेंट करने की कोशिश करते हैं तो इट इज़ एक्सट्रीमली डिफ़िकल्ट, वेयर एज इट इज़ रिलेटिवली ईजी टू डॉक्यूमेंट एन आर्टिफिशियल एक्सपर्ट। देन वी कैन से ह्यूमन बींग्स आर अनप्रडिक्टेबल। जब आप किसी ख़ास सिचुएशन में एक शख्स को, एक एक्सपर्ट को उसकी राय लेते हैं, तो उस पर्टिकुलर हालात में हो सकता है कि उस एक्सपर्ट की राय जब दोबारा आप उसी सिचुएशन में जाएं, सह बारा जाएं, तीसरी दफ़ा जाएं, तो बिहेवियर जो है मे और मे नॉट बी सेम। द बिहेवियर ऑफ एन एक्सपर्ट इन ए गिवन सिचुएशन कैन वेरी इन एन इटरेशन ऑफ इवेंट्स। जब आप एक दफ़ा, दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा ह्यूमन एक्सपर्ट्स के पास जाते हैं, तो उसका जो जो बिहेवियर है वो किसी हद तक आप कह सकते हैं कि अनप्रडिक्टेबल भी हो सकता है। वेयर एज एक गिवन सिचुएशन में जब आप आर्टिफिशियल एक्सपर्ट सिस्टम से राय लेते हैं, तो वो कंसिस्टेंटली एक गिवन सिचुएशन में आपको जो राय देगा वो कंसिस्टेंट होगी। लास्ट कि ह्यूमन एक्सपर्ट और आर्टिफिशियल एक्सपर्टीज़ में जो डिफरेंस है कि ह्यूमन बीइंग्स आर एक्सपेंसिव। जनरली आपने एक डॉक्टर प्रोड्यूस करना है, एक इंजीनियर प्रोड्यूस करना है, और फिर मल्टीपल डॉक्टर्स और मल्टीपल इंजीनियर्स किसी पर्टिकुलर डोमेन में प्रोड्यूस करने हैं, तो डेफिनेटली इट इज़ ए कॉस्टली एंडेवर, ये एक खासी महंगी एक्टिविटी है। वेयर एज जब आप एक दफ़ा एक आर्टिफिशियल एक्सपर्ट सिस्टम जब आप बना लेते हैं, तो उस एक्सपर्ट सिस्टम की मल्टीपल एक्सपर्ट सिस्टम्स कॉपीज बनाना जो है वो कोई इतना ज़्यादा कॉस्टली, शुरू में तो हो सकता है कि एक एक्सपर्ट सिस्टम आप डॉक्टर बनाने डॉक्टर्स को किसी डॉक्टर को मॉडल करने जा रहे हैं तो वो डेफिनेटली कॉस्टली होगा, लेकिन उसकी ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम दैट विल बी अफोर्डेबल, नॉट एज कॉस्टली एज द ह्यूमन एक्सपर्ट्स। नाउ देयर इज येट अनदर साइड ऑफ इट। अब हर चीज़ की, ह्यूमन एक्सपर्टीज़ की और आर्टिफिशियल एक्सपर्टीज़ की कुछ खूबियाँ हैं, कुछ खामियाँ हैं। इन ए गिवन सिचुएशन हम ये कह सकते हैं कि ह्यूमन बीइंग्स आर मोर क्रिएटिव, ठीक है, वेयर एज द आर्टिफिशियल एक्सपर्ट सिस्टम्स आर अनइंस्पायर्ड। ह्यूमन एक्सपर्ट्स आर अडॉप्टिव, वेयर एज आर्टिफिशियल एक्सपर्ट्स नीड टू बी टोल्ड। ह्यूमन एक्सपर्ट्स रिक्वायर सेंसरी एक्सपीरियंस, वो खा वो देखने की शक्ल में हो, खा वो सुनने की शक्ल में हो, खा वो महसूस करने की शक्ल में हो। ह्यूमन एक्सपर्ट्स जो हैं दे रिसीव द सेंसरी डेटा एंड प्रोसेस इट एंड मेक डिसीजन, वेयर एज द आर्टिफिशियल एक्सपर्ट्स रिक्वायर सिम्बॉलिक इनपुट। सिमिलरली ह्यूमन बींग हैज़ ए वेरी ब्रॉड फोकस, वेयर एज एन एक्सपर्ट सिस्टम कैन हैव ओनली ए नैरो फोकस। ह्यूमन एक्सपर्ट्स कैन यूज़ द कॉमन सेंस नॉलेज, वेयर एज द एक्सपर्ट सिस्टम यूज़ टेक्निकल नॉलेज। अब इनमें हम जनरली जब हम ये देखना चाहेंगे कि ह्यूमन बींग्स आर सिग्निफिकेंटली इन सिग्निफिकेंट वेज डिफरेंट दैन द एक्सपर्ट सिस्टम्स, वो क्रिएटिव हैं, वो अडाप्टिव हैं, वो सेंसरी डेटा इस्तेमाल कर सकते हैं, वो कॉमन सेंस नॉलेज इस्तेमाल कर सकते हैं, और फोकस बहुत बड़ा है। वेयर एज ये सारी चीज़ें जो हैं दीज आर लैकिंग इन द एक्सपर्ट सिस्टम्स। जब हम कॉमन सेंस की, फॉर एग्जांपल कॉमन सेंस नॉलेज की बात करते हैं, तो फ़र्ज़ करें कि आपके पास जब एज ए ह्यूमन एक्सपर्ट जब आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन आती है कि एक शख्स जो है वो उसका 14 पाउंड वज़न है, 110 साल उम्र है, तो कॉमन सेंस वुड से कि यार ये दिस डजंट मेक सेंस कि 110 साल की उम्र का बंदा जो है उसका वज़न जो है वो 14 पाउंड नहीं हो सकता,
देर ऑट टू बी समथिंग रॉन्ग इन दैट. अब आपका जो कंप्यूटर एक्सपर्ट है वो शायद ये चीज़ जो है अगर ये इन्फॉर्मेशन उसमें नहीं दी गई तो मे नॉट बी एबल टू कैप्चर इट. सिमिलरली अडॉप्टिव की जब हम बात करते हैं, लेट्स से कि आपके पास एक ह्यूमन आदमी शख्स जो है वो एक पुल क्रॉस या एक नहर क्रॉस करने जा रहा है जो कि पुल से 10 फुट एक साइड पे है और एक रोबोट भी जा रहा है. अब ह्यूमन बीइंग जो है वो जब जा रहा है तो वो अपने देखेगा कि उसके 10 फुट साइड पे पुल है तो वो बजाय इसके कि वो पानी में कूदने के वो हो सकता है कि वो आप सब देखेगा और अपनी अडॉप्टिव बेस्ड ऑन द एनवायरनमेंट उसको अडॉप्ट करते हुए वो पुल के ऊपर से गुजर जाएगा. वेयर एज एक रोबोट जो है अनलेस दैट रोबोट इज टोल्ड कि अगर ऐसी सिचुएशन आए तो पुल से गुजरना है तो ये जो अडॉप्टेबिलिटी है बेस्ड ऑन ए गिवन सिचुएशन बेस्ड ऑन द गिवन सर्कमस्टांसिस बेस्ड ऑन द डेटा अवेलेबल ह्यूमन बींग्स जो हैं वो क्रिएटिव भी हैं ह्यूमन बींग्स अडॉप्टिव भी हैं ह्यूमन बींग्स अपना कॉमन सेंस नॉलेज भी इस्तेमाल कर सकते हैं उनका फोकस भी बड़ा ब्रॉड है जो जबकि ये चीज़ें जो हैं ये कंप्यूटर का जो जिसे हम एक्सपर्ट सिस्टम कहते हैं उनमें ये चीज़ें जो हैं जो मिसिंग होंगी. तो अज़ीज़ तालबा तालबात हमने अब तक की गुफ्तगू में ये डिस्कस किया, हमने एवोल्यूशन ऑफ एक्सपर्ट सिस्टम्स के बारे में बात की, एक्सपर्ट सिस्टम फीचर्स पे बात की, रोल्स इन बिल्डिंग एक्सपर्ट सिस्टम पे बात की, ह्यूमन एक्सपर्ट और सिस्टम एक्सपर्ट की बात की. तो इंशाल्लाह हम आइंदा प्रोग्राम में अपनी इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे. अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़.